घुमाइए। इतना घूम रहा है ना। हाँ 20 डिग्री के राउंड घूम रहा है। दूसरी तरफ घुमाइए। इधर भी राउंड घूम रहा है। इधर भी 20-30 डिग्री का जो है ये रात को सोए थे और सुबह इनका गर्दन अटक गया है। दोनों तरफ अच्छे से नहीं घूम रहा है। हम सर्वाइकल मैनिपुलेशन कर रहे हैं। बॉडी स्ट्रेट कीजिए, थोड़ा बीच में आइए। शरीर नीचे रखो, वजन गुड। शरीर को ढीला छोड़ो, लंबा सांस लो। बस।